सर्दी, जुकाम, खांसी और यूआरटीआई अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में डाइट बहुत मदद करती है। ये लक्षणों को कम करने, इम्यूनिटी बढ़ाने और जल्दी रिकवर करने में सहायक होती है। नोट: ये सामान्य सलाह है। डॉक्टर से सलाह जरूर लें, खासकर अगर लक्षण ज्यादा हो या बुखार हो। क्या खाएं? फूड्स टू ईट: गरम तरल पदार्थ, वार्म फ्लूइड्स, बहुत जरूरी। गुनगुना पानी, अदरक वाली चाय, हल्दी वाला दूध, हल्दी मिल्क, शहद और नींबू वाला गर्म पानी। हर्बल टी: ये गले को आराम देते हैं, कफ पतला करते हैं और हाइड्रेशन बनाए रखते हैं। शहद, हनी, खांसी के लिए बेहतरीन। चाय में या सीधे लें। 1 साल से कम उम्र के बच्चों को न दें। अदरक, लहसुन और हल्दी, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण। अदरक की चाय, सब्जी या सूप में डालें। सूप और ब्रॉथ, चिकन सूप या वेजिटेबल सूप, सूजन कम करता है और हाइड्रेशन देता है। गरम सब्जी सूप, गाजर, पालक आदि अच्छा है। विटामिन सी वाले फल, संतरा, मौसमी, नींबू, कीवी, पपीता, गुड़हल, इम्यूनिटी बूस्ट करते हैं। हल्का और आसानी से पचने वाला खाना, खिचड़ी, दलिया, ओट्स, उबली सब्जियां, दाल। प्रोटीन के लिए अंडा, दाल, छोले। अन्य: केला सॉफ्ट और एनर्जी देता है। बादाम जिंक के लिए। गर्म पानी में उबली सब्जियां। टिप: छोटे छोटे भोजन बार बार लें। खूब पानी पिए। क्या न खाएं? फूड्स टू अवॉइड: ठंडी चीजें, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, फ्रिज का पानी। ठंडे फल, तरबूज, खीरा आदि, ये खांसी और जुकाम बढ़ा सकते हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स, दूध, दही, चीज, आइसक्रीम, कुछ लोगों में बलगम बढ़ाते हैं। अगर आपकी बॉडी में ऐसा होता है तो अवॉइड करें। तला भुना, ऑयली और मसालेदार, समोसा, पकौड़े, फास्ट फूड, ज्यादा मिर्च मसाला, पाचन खराब करते हैं और गले को इरिटेट करते हैं। प्रोसेस्ड और मीठी चीजें, जंक फूड, ज्यादा चीनी, कोल्ड ड्रिंक्स, सूजन बढ़ा सकती हैं। कैफीन और अल्कोहल डिहाइड्रेशन करते हैं। अन्य: ज्यादा नमकीन या बहुत मीठा खाना। अतिरिक्त सलाह: आराम करें, भाप लें, स्टीम इन्हलेशन, नाक साफ रखें। अगर लक्षण 5-7 दिन से ज्यादा रहें या सांस लेने में तकलीफ हो तो डॉक्टर को दिखाएं। इम्यूनिटी के लिए संतुलित डाइट लंबे समय तक बनाए रखें। ज्यादा फल, सब्जी, नट्स, जल्दी ठीक हो जाएं।